गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। आज मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप वॉवेल और कॉन्सोनेंट के साथ फोनिक साउंड ऐड कर सकते हैं उसकी हेल्प से, जिससे कि लेटर का वर्ड क्या बनेगा। तो मैं आपको पहले बता दूं, जैसे मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में बताया था कि आपको पता है कि जो हमारे वॉवेल्स होते हैं वो 5 होते हैं और जिनका फोनिक साउंड जैसे होता है ए का ए और ई का हमारा सिर्फ ए, आई का हमारा ई, ओ का ओ, यू का आ। तो इससे कितने तरीके के वर्ड बन सकते हैं। तो जो फोनिक जो ए होता है हमारा मीन्स ए, इससे हमारा बनता है एड, एम। इन्हें कई जगह सीवीसी वर्ड्स भी कहते हैं, जिसमें वॉवेल आता है आगे पीछे होके बीच में। एड, एम, एन, एप और एड। तो यह बात अच्छे से समझिए कि जो ए होता है ए हमारा, इसमें इसी से ऐसे ही बनेगा जैसे कुछ भी है। लैड है, मैड है, जैम है, मैन है, कैप है, मैट है। तो ये 5 वर्ड्स ही ये 5 ही टर्म्स होते हैं, वर्ड्स होते हैं, जिसकी हेल्प से ए आपका या ए वॉवेल यूज होगा। इससे ज्यादा नहीं यूज होते हैं एक बेसिक उसमें। फिर हम बात करते हैं ई की। ए, इसमें होगा हमारा एड फॉर्मेशन, एन, एस, एट और एव। तो इसमें नेक्स्ट हमारे 5 आ जाते हैं जिनकी हेल्प से हमारा जो वॉवेल है ई वॉवेल है ए की हेल्प से बनेगा, जैसे एड, एन, एस, एट, एव। जैसे बेड, मैन, लेस, मैस, एट से बनेगा वेट, पेट, ईवी, एव से जैसे एवरी, इवॉल्व, इवैस। तो चलिए हम चलते हैं ई की ओर। आई मीन्स छोटी, इसका जो फोनिक साउंड होता है ई। इससे जैसे हमारे किस तरीके के फॉर्मेशन होते हैं वर्ड्स के। इब से, इड से, इग, इन, इट। 5 फॉर्मेशन होते हैं बेसिकली। जैसे इब, निब, इड, लिड, डिग, पिन, बिट। तो देखिए इसमें क्या आ रहा है। जितने भी आप इस तरीके के वर्ड्स फॉर्म करेंगे छोटे बच्चों के लिए, एलकेजी क्लास के बच्चों के लिए जब स्टार्टिंग करेंगे, यूकेजी के लिए करेंगे, तो आपको फॉर्मेशन इसी तरीके से आएगा। वर्ड का जो फॉर्मेशन होगा जिसमें आप सीवीसी है आगे पीछे, मतलब मिड में आपका जो वॉवेल अटैच हो रहा होगा, तो उसका जो फोनिक साउंड है इस तरीके से आएगा। ओ से बनेंगे हमारे वर्ड्स ओग, ऑग, ऑप, ऑट, ऑक्स। तो जैसे इसमें भी हम देख लेते हैं, जैसे बॉब, डॉग, मॉप, कॉट, बॉक्स। तो आपको ये समझ में आ गया होगा। इसमें भी हमारा जो है ये देखिए, ये जो वॉवेल है वो मिड में आ रहे हैं, जो जिसकी हम बात कर रहे हैं वो ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। आगे पीछे कुछ भी लगे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो चलिए चलते हैं हम अपने नेक्स्ट वॉवेल की तरफ। यू, अब। आ से क्या क्या फॉर्मेशन होता है। अब, अग, अन, अप, अट। तो जैसे इसमें बात करते हैं हम कब, मग, बन, पप, कट। तो यही लेटर्स हैं। मींस अगर आप ये बात करें 5 हमारे वॉवेल्स हैं और 5 ही इससे वर्ड फॉर्मेशन होता है। तो अगर ये बच्चे को समझ में आ गया इसका फोनिक प्रोनाउंसिएशन, फोनिक साउंड, तो आप ये समझिए कि एलकेजी की इंग्लिश की पढ़ाई तो ऐसे ही कंप्लीट हो जाएगी पूरी। और इन्हीं को हम सीवीसी वर्ड्स भी कहते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक करिए, शेयर करिए। थैंक यू।